हमारे तो प्राण ही निकल जाते हैं, खांसी हो जाती है और इतनी ज्यादा खांसी उठती है, लगता है सांस ही रुक जाएगी। हमें ध्यान में बहुत कुछ होता है। क्या ऐसा भी होता है कि प्राण भी निकल सकते हैं? गिरीश चतुर्वेदी जी, गिरीश जी को कौतूहल है। क्यों? उन्होंने चारों वेद जो पढ़ लिए हैं, चतुर्वेदी, वो चारों वेद जानने के बाद कहीं ज्ञानी ज्ञानी बन रहे हैं, और ज्ञान में प्राणायाम जो भी घटित हो रहा है उनके ऊपर जब वो रेचन होता है, प्राणों का रेचन जब अपने आप होता है, तो लगता है प्राण जैसे कंठ से बाहर ही निकल आएंगे और अब मरे तब मरे की स्थिति होती है। ये चतुर्वेदी जी होती है, और आपका अनुभव नया नहीं है। इस मार्ग में जो भी चलता है उसको अनुभव आते हैं। ये अनुभव आपके अकेले के नहीं है। ध्यान में अनंत अनुभव आते हैं। चिंता मत कीजिए, प्राण नहीं निकलेंगे। खांसी हो गई है, कोई बात नहीं, गर्म पानी पी लीजिए, थोड़ा देर आराम कीजिए, और जो आप पूछना चाह रहे हैं वो आपके किए से नहीं हो रहा है। आपने कोशिश तो कर ली थी ना, वो तेरी कोशिश करी थी, आपकी कोशिश से नहीं हुआ। और जो आपको होता है, ज्यों ही आपको वो क्रिया होती है, तो लगता है जैसे प्राण निकल जाएंगे। यदि आप नाक से सांस फेंक रहे हैं, नाक से सांस बाहर आ रही है, तो लगता है जैसे नाक ही जल जाएगी, आग की लपटें जैसी फीलिंग्स होती हैं, बट लपटें नहीं है, वो अग्नि ही है। वायु और अग्नि का जब मिश्रण बाहर को निकलता है तो बहुत कुछ होता है। इस शरीर के अंदर ताप बढ़ जाता है। हमारे गुरुदेव कहा करते थे, पसीना पसीना हो जाता हूं और तुझे सर्दी लगती है। क्यों? मुझे ठंडी बहुत लगती थी। अकारण ही जब करुणा बरसती है तो अनुभव उतरते हैं, और जब अनुभव उतरते हैं, इस तन के ऊपर ये मन झूले झूलता है। ये मन गार्डन गार्डन होता है, बाग बाग हो जाता है उन अनुभवों को आत्मसात करके। और इसको आत्म साक्षात्कार मत समझ लेना। ये आत्म साक्षात्कार की परिभाषा बहुत जल्दी लोग समझ जाते हैं, हमको तो सब कुछ हो गया। हमारे मूलाधार से लेकर के सहस्त्रहार तक वो शिवलिंग खड़ा हो जाता है। अनंत अनुभव लोगों के सुनता हूं, और एक दंभ की वाणी भी जन्म लेती है। हमें कुछ नहीं जानना, हमने सब कुछ जान लिया है। मित्रों, यहीं से दक्ष जैसा शब्द शास्त्रों में इन शब्दों की भरमार है। यही वजह है हमने सत्संग की महिमा गाई है। हम चतुर्वेदी जी के सवाल का जवाब दे रहे थे। वो प्राणायाम करते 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 जब आपको लगता है कुछ नहीं हुआ या कुछ नहीं होता है, हमारी श्रद्धा, हमारा धैर्य सब कुछ जवाब देने लग जाता है। सब झूठ बोलते हैं, कहीं कुछ नहीं है। हे अर्जुन, जब कोई थक हार के बैठ जाता है तो मैं खुद ही चला आता हूं। ऐसा ही है, जब कोई थक हार के, सब कुछ करने के बाद जब कोई थक हार के अपने ही पैर पकड़ के बैठ जाता है। आप पहले ही मत बैठ जाना। जो पहले ही बैठ जाते हैं वो कहीं नहीं पहुंचते। हम तो कुछ करेंगे ही नहीं, मत करो।
आपको किसने कहा है करने के लिए? करना तो पड़ेगा ही। कोई बुद्ध और महावीर सरीखे बरसों बरस खपा देते हैं और फिर उसके बाद जो भी परिणाम आता है तो वो ये नहीं बोलते परमात्मा आ गया, भगवान आ गया। नहीं, जो परिणाम आया है उसने सब कुछ बदल के रख दिया। यही वजह है हम कुछ कहने योग्य बचते नहीं है उसके बाद। और जो प्रसाद मिलता है वो वास्तव में जिसको मिला है वो भी यदि बयान करना चाहे तो उसकी वाणी में भी वो सामर्थ्य नहीं आ पाती है कि वो सब कुछ कह सके। बस गिने चुने शब्द बाहर आते हैं निकल के। जी करता है किसी ने कुछ पूछा है तो उसको बताएं, हिम्मत बढ़ती है। हमको भी किसी ने बताया था। हम उन सभी बताने वालों के प्रति धन्यवाद से भरे रहते हैं। यदि किसी ने कुछ बताया ही नहीं होता तो ये शास्त्रों में जो वाणियां आज संकलित है ये कहां से आई होती? निसंदेह हर चीज की कीमत का पता ही तब चलता है जब हमें जरूरत हो उस चीज की। कोई तो बताए हमें ये क्या हो रहा है, हमारे प्राण क्यों बाहर निकले जा रहे हैं। मेरे साथ के भी दो महात्मागण अलग अलग कमरों में बैठ के वो इतने ज्यादा खांसते थे, इतने ज्यादा खांसते थे, जैसे लगता जैसे मर ही जाएंगे। और हम दरवाजे पे बैठ के उनकी वो खांसी का आनंद लेते थे। देखते हैं अब इनमें से कौन मरता है। मरता तो कोई नहीं था। थोड़ी देर बेहोशी जैसी स्थिति के बाद वो पुनः बाहर आ जाते थे हंसते हुए। हम उनके पैर छूते थे तो दोनों का एक ही जवाब था, लो हमारी तो सारी तपस्या इस बच्चे ने ले ली। ये मुफ्त में ही सन्यासी बन जाएगा एक दिन, ये मुफ्त में ही इसको कुछ होगा। और वही प्रसाद, मैं कहता हूं वो प्रसाद ही मिलता है, मिलना ही चाहिए। गिरीश चतुर्वेदी जी, घबराइए नहीं। ये आप अकेले नहीं है इस पथ के ऊपर। बहुतों के साथ बहुत कुछ होता है और जो होता है वो हिम्मत देता है। हिम्मत आपको आगे बढ़ने के लिए, हिम्मत ही काम करती है। अब ये हो रहा है, अब आगे पता नहीं क्या होगा। उस होने के लिए आप तैयार तो रहिए, कुछ और भी होगा और जो होगा वो आपको आनंद देगा। चिंता मत कीजिए, प्राण नहीं निकलेंगे। और जब वो प्राणों को आप जान जाएंगे तो प्राण निकलने से फिर डरेंगे नहीं। उन प्राणों को निकलता हुआ भी आप देख लेंगे कि अब प्राण निकल रहे हैं। आप प्राण नहीं हैं, कुछ और हैं। ये और पता तो कीजिए, थोड़ा आगे बढ़िए। इस शरीर के अंदर हवा ही नहीं निकलती है, कुछ और भी है। और जो और है वो आपको आनंद देता है प्रति क्षण। ये योग का पथ आनंद का मार्ग है। इस मार्ग पे जो भी चलता है उसके अनुभव उसको उस बगीचे से गुजारते हैं जहां के फूल कभी मुरझाते नहीं हैं, जहां नित्य नूतनता सदा के लिए बनी रहती है। मेरी आपको शुभकामनाएं।